I am in the Indian Law Institute's library, and even if you are not a student of the Indian Law Institute, you are allowed to use this library, as this is of prime importance to all the law students, lawyers, law researchers across India, and at least in Delhi. It's very important for all of you to visit this library, to keep visiting this library in order to keep yourself updated. So the four ways you can use this library is, if you are somebody who is contemplating whether I should do law or not, or law mein kya kya branches hoti hain, to aap yahan ki puri library ghumo, aapko pata lag jayega exactly law mein kya kya branches hoti hain. Yahan aise koi bhi branch ka research material nahi hai jo missing ho. Sari prominent branches aapko yahan milengi. Secondly, if you are a law student, then the subject you like, the subject you want to study more for, uske liye study karne ke liye aap yahan pe aa sakte ho. Bahut beneficial hoga aapko. Thirdly, if you're a lawyer, you can come here and study for your cases as well. Balki aana chahiye, kyunki research bahut zaruri hoti hai har ek matter mein. And fourthly, if you're a researcher, if you're preparing your dissertation, if you're preparing your thesis, if you're in your PhD or LLM thesis, yeah. And the fourth way you can use this library is by using it for your research. अब जब आप law researcher होते हो PhD में, या फिर आप कभी भी as a law researcher काम कर रहे होते हो किसी भी field में, तब आपको बहुत सारी books, बहुत सारे resources की ज़रूरत पड़ती है. यहाँ पर आपको online, offline हर तरह के resources मिल जाएंगे. इनफैक्ट आप इंडियन लॉ इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर जाओगे, वहाँ पर भी आपको इनकी लाइब्रेरी से रिलेटेड बहुत कुछ पता लग जाएगा. जर्नल्स आपको मेरे पीछे बल्कि जर्नल्स रखे हैं सारे यहाँ पर मिल जाएंगे. सो यू कैन बी अपडेटेड इन योर केसेज, इन योर जजमेंट्स, इन द काइंड ऑफ बुक्स यू आर रीडिंग. और अगर आप लॉ कोर्स के भी लास्ट ईयर में हो या LLM के लास्ट ईयर में हो, डिजर्टेशन बना रहे हो, तो यहाँ आना बहुत ज़रूरी है. प्लीज़ डोंट जस्ट रिलाई ऑन ई रिसोर्सेज, प्लीज़ रेफर टू बुक्स. बहुत सारी ऐसी पुरानी पुरानी किताबें हैं जिनको पढ़ के आपको पता चलता है कि लॉज कैसे इवॉल्व हुए, कैसे चेंज आया, और वो आपके लॉजिक को, अंडरस्टैंडिंग को बढ़ाते हैं. सो दैट इज़ वाई आई रिकमेंड दिस लाइब्रेरी एज वन ऑफ द फाइनेस्ट लाइब्रेरीज इन दिल्ली रिलेटेड टू लॉ. I think you should come here once at least, or I'd say once in a week at least. And then no matter where you are, when it's time for your morning snack, you must eat it. That's what that's what I've learned over all these years. I mean, I love eating time, so here I am, sara time nikal ke. बीच में रिसर्च के बाद मुझे कुछ ड्राफ्टिंग कंप्लीट करनी थी, और वैसे ही हाईकोर्ट जाना पड़ा बिकॉज 2 बजे शार्प वहाँ पहुँचना था. आई थॉट आई विल हैव माई लंच देयर, बट हियरिंग में आपको नहीं पता होता कितना टाइम लग जाएगा, और दिन ऐसे ही निकल गया हाईकोर्ट में. लंच वॉट सुपर डिलेट टुडे, मतलब लिटरली 3:20 हो गए थे, विच इज़ वेरी वेरी लेट फॉर मी. See, you know how I am as a lawyer. मतलब आप देखते रहते हो, आप मेरा professional life देखते हो, but personally I don't like compromising on food in my personal life. So because दिन में lunch delay हो गया था, मेरी ऐसे अंदर की craving satisfy नहीं हुई थी, तो ये मेरा बहुत मन करा उस दिन खाना बनाने का भी और खाने का भी. So these are मलाई कोफ्ताज, और ये chicken curry, और ये दाल मखनी जो हमने उस दिन बनाई थी. Those who follow me on Instagram must have seen this all, but I was super happy after eating this, cooking this. Okay. Dip kahin daal mein milti hai. Fir se aise kar le kuch. Namaste. And then again the same rush. I was so late due to traffic today. No matter how late I'm getting, I always prefer stairs, क्योंकि मुझे लगता है लिफ्ट तो आपको और लेट कर देती है इंतज़ार करवा करवा के ही. बहुत ट्रैफिक था, बहुत ट्रैफिक. You know, I've realized one thing today. वैसे today was a good day at the High Court. आज जो भी था सब अच्छे से हो गया, जितना भी था. But I've realized one thing again today. The shorter your application or your pleading in the High Court is, the greater your chance of securing the relief that you've claimed, especially for interim relief. So, मैं की हज़रत हमरू जब बहुत पहले मुझे लगा था when I was interning, when I was a student, इतना कम लिख के कैसे, अगर हमें अपने रिलीफ चाहिए तो हमें तो इस बात पे ज़्यादा से ज़्यादा लिखना चाहिए. बट इट अर्क्स द जजेस, दे डोंट हैव अ लॉट ऑफ टाइम टू यू नो रीड एवरीथिंग, हियर एवरीथिंग. सो जस्ट इफ वी कम टू द पॉइंट, इफ यू वांट टू एक्सप्लेन द बैकग्राउंड, आस्क फॉर माई परमिशन, आस्क दैट यू नो आई वॉन्ट दीज 1-5 मिनट्स टू एक्सप्लेन यू द बैकग्राउंड. इट्स रियली नेसेसरी टू एक्सप्लेन द बैकग्राउंड.
दैन इट बी फाइन, बट येस ये थम रूल है, जितनी छोटी एप्लीकेशन उतने ज़्यादा चांसेस आपके लीव को सिक्योर करने के। ऑफकोर्स अगर कोई इंपॉर्टेंट चीज़ है तो वो तो आप मैंशन करोगे ही करोगे। Hi, this is the next morning. Things are getting really hectic from last 2-3 weeks, and there were a lot of drafting that was going on. You saw in my vlogs, I said. Then the usual court hearings, and the hearings are also getting effective these days. ऐसा कुछ नहीं है कि किसी चीज़ में बहुत बिल्कुल भी कुछ करके नहीं आना, बस सिंपली अपनी शक्ल दिखा के आनी है, तो ये सब भी हो रहा है। उसके बाद वी हैव एन इवेंट कमिंग अप विच वी आर प्रिपेयरिंग फॉर, यू नो दैट इवेंट इज ओनली फॉर लॉयर्स एंड लॉ स्टूडेंट्स एंड यू ऑल आर गोना कम डिबेट, ये सब होने वाला है। अपार्ट फ्रॉम दैट टुडे इज द फर्स्ट डे ऑफ नवरात्रि, सो जय माता दी टू ऑल ऑफ यू। एंड आई एम गोना बी फास्टिंग, सो लेट्स सी हाउ इट गोज़ लाइक, मतलब फास्टिंग का कुछ कुछ तो खा लेते ना, बट एनी वे आई एम गोना बी फॉलोइंग अ सात्विक डाइट फॉर 7 days नाउ, एंड देन ओपन द फास्ट ऑन अष्टमी डे, दैट इज द 8th डे ऑफ नवरात्रि, लेट्स सी कैसा जाता है। हाँ हाँ, अपार्ट फ्रॉम दैट आई हैव अ मीटिंग विच आई विल बी रशिंग फॉर राइट नाउ, देन आई हैव टू हेड टू तीसरी कोर्ट एज वेल, सो सी यू देयर। सो नवरात्रि इज़ फर्स्ट डे, यू शुड ड्रेस अप लाइक दैट, सो ऑल दैट टीका, आई मीन ऑफकोर्स वी आर लॉयर्स सो वी वेयर ब्लैक और वाइट ऑन ऑल डेज। तो उस दिन तो मीटिंग के बाद बहुत हेक्टिक हो गया था, मैं बहुत ज़्यादा शूट नहीं कर पाई, बस मुझे नेक्स्ट डे भी 30,000 और हाईकोर्ट ही जाना था फिर से। आफ्टर 30,000 हियर फॉर अ हियरिंग, बट आज का दिन इज़ टेकिंग अ टोल ऑन माई हेल्थ। सो आई नो मैंने शक्ल ऐसी बनाई जैसे पता नहीं क्या हो गया हो, बट देन दैट डे जो हियरिंग थी वो भी बहुत अच्छे से हुई, एक BCD रिलेटेड भी हियरिंग थी वो भी काफ़ी अच्छे से हो गई, प्रोफेशनल मिसकंडक्ट रिलेटेड। ये जो मैं बोल रही थी ना इट्स टेकिंग अ टोल ऑन माई हेल्थ, कुछ नहीं था, आई वॉज फीलिंग वेरी टायर्ड, ऐसे डेवास्टेटेड सब मुझे फील हो रहा था, बट आई रियलाइज दैट इट्स ऑल बिकॉज माई पीरियड स्टार्टेड इन जस्ट सम टाइम, और हमेशा गलत टाइम पर नॉक करना, अभी अभी तो डाइट चेंज हुई थी, बट एनी वे यू हैव टू मैनेज इट। I think all the girls watching this channel know this really very well, and as a lawyer you know if such things happen you'll have to conclude your day, matlab kabhi bhi aapko ek professional ki tarah aap kisi ko kuch keh nahi sakte ho ki like you're not feeling well, because bahut baar aisa bhi hota hai ki aapki problem se kahin zyada badi problems samne hoti hain, so aur sach batau to aise mein aapka life bhi kismat bhi saath de deti hai, sab kuch acche se ho hi jata hai, itni koi badi baat nahi thi, I started feeling better thode hi time mein। एनी वे जो आज मैंने आपको हाईकोर्ट एप्लीकेशंस के बारे में बताया, जरूर याद रखना ट्राइड एंड टेस्टेड टिप है विद दिस, आई कैन जस्ट से आई विल मीट यू अगेन वेरी सून विद अ न्यू वीडियो ऑन अ न्यू कॉन्सेप्ट, बाय फॉर नाउ।